जहां एक तरफ लोग बाइक को तरस जाते हैं, वहीं एक तरफ एक्सपेरिमेंट चैनल वाले बाइक की क्या ऐसी तैसी करते हैं, वो इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। दोस्तों, दरअसल इस एक्सपेरिमेंट किया है क्रेजी XYZ की टीम ने। इन्होंने एक ट्रक से एक मोटरसाइकिल को कुचलने का सोचा है और देखते हैं कि इसमें क्या होता है। इन्होंने ट्रक से पहले सिंपली बाइक को टक्कर मारा और बाइक को ज्यादा कुछ नुकसान नहीं हुआ, सिर्फ उसका थोड़ा बहुत नुकसान हुआ। फिर इनसे रहा नहीं गया, इन्होंने ट्रक से बाइक को ही कुचल दिया। फिर कुचलने के बाद कुछ ये